भाई ये यहाँ पे एक्सरसाइज करने वाली चीज़ें रखे हैं जैक्सन मार्केट में। हमारा एक भाई है, दुकान चला रहा है, बहुत सारी चीज़ें हैं। अब इससे हम पूछते हैं कि भाई ये क्या क्या चीज़ें हैं, किस काम के लिए, कौन से एक्सरसाइज के लिए। भाई बताओ कौन कौन सी चीज़ किस किस काम का है। कमर का एक्सरसाइज है, एक पाँव के लिए देखिए। ये पाँव का एक्सरसाइज होता है इससे? इधर पाँव से होएगा, इधर कमर से होएगा, ठीक है। इसका जोर लगता होगा इससे? हाँ, ये पाँव के लिए होते हैं। अच्छा। जो जिम करते हैं उनको पता होता है। और ये कमर के लिए ऊपर? ये कमर के लिए, ये कमर के लिए। इसमें दो ऑप्शन इसमें भी है। वो भी कमर के लिए भी है? हाँ, इसमें दो ऑप्शन है, कमर के लिए और पाँव दोनों के लिए। बाकी कौन कौन सी चीज़ें, जैसे ये चीज़, इस चीज़ को कैसे, ये थोड़ा तजुर्बा करके दिखाओगे ये कैसा है? वाह भाई वाह। आजकल व्हील चेयर दिखाओ, अगर किसी का पाँव टूटा है तो ये व्हील चेयर भी रखे हैं, अगर किसी का पाँव टूटा है तो। ताइवान वाले। ताइवान के हैं? हाँ, वो नए बिल्कुल यूज नहीं हुए। ये कितने के हैं ये व्हील चेयर? ये वाला 7,500 के, बस 7,000 ये 7,500 का है? बिल्कुल नया इम्पोर्टेड। वाह भाई। ओ बाकी ये 7,000 के? ये 7,000 ये फोल्ड भी होते हैं मतलब? फोल्ड भी होते हैं और चलते कैसे, कोई बंदा पीछे चलाएगा या ऑटोमेटिक चलेगा? दोनों से नहीं, ऑटोमेटिक तो नहीं। ऑटोमेटिक नहीं? वाला नहीं है। इलेक्ट्रिक वाला नहीं है? नहीं, पीछे से चलाना पड़ेगा? चलाना। ऐसा नहीं है हैंडल वैंडल इसको, जैसे आजकल वो साइकिल की तरह अपना हैंडल भी लगाते नहीं हैं? नहीं, वो नहीं है। वो नहीं है, इसको पीछे किसी को चलाना पड़ेगा, धक्का देना पड़ेगा? बिल्कुल बिल्कुल। ये सारे ऐसे ही? वो खुद भी चला सकता है, धक्का देके। इसको खुद भी चला सकता है? तो ये हाथ से, हाथ से चला सकते हैं। हाथ से बंदा चला सकता है। ये कितने वाला है? ये 5 का दे देगा। 5 का? हाँ। अच्छा, ये जो रेट, ये जो तुम रेट बता रहे हो, अच्छा, इसमें रेट क्या फिक्स है या इसमें कुछ कंसेक्शन होगा? थोड़ा सा कंसेशन होगा। थोड़ा सा होगा? इसमें हम कमा नहीं रहे, ये अच्छा। का नया है और नया है। अच्छा, मजदूरों का चीज़ इसमें हम कमाते नहीं है। कम ये कमाते वो हो? है, हम कम करते हैं। बाकी एक्सरसाइज वाले में? एक्सरसाइज पर कमाई का चीज़ ऐसा आएगा। ये क्या क्या चीज़ें हैं ये भी ये? पाँव का एक्सरसाइज है, ये भी है, ये भी पाँव का एक्सरसाइज है, वो भी पाँव का एक्सरसाइज है। इसको कैसे, ये थोड़ा करके दिखाओ, ये किस चीज़ के होते हैं? शुगर वाले मरीज के लिए इसमें जोर लगता है मतलब? हाँ। से जोर लगता है, चलेगा तो सही है। अच्छा, ये वायर इसका किस चीज़ का है? आपके लिए उठाओ इसको, थोड़ा दिखाओ, ये भी दिखाओ। वो वाला लेडीज के लिए। अच्छा, इसके अलावा दूसरा ये किस चीज़ के लिए, ये चीज़? ये भी ये मशीन है, कारपेट के लिए भी मशीन है, कारपेट का क्लीनर है, ये चार्जेबल। चार्जेबल कारपेट क्लीनर? हाँ, ये कारपेट को क्लीन करेगा? चार्जेबल है। चार, ये कितने का है? ये 7,500 का, इसमें वो वाले 7,000 के। ये अंदर वाले 7,000 के, ये जो बाहर वो पड़ेगा? और ओरिजिनल जापान, जापानी है? ओरिजिनल। नए सेकंड हैंड है? ये सेकंड आते हैं, जापान में यूज होते फिर हमको मिलते हैं। अच्छा। ये कारपेट क्लीनर है ना? इलेक्ट्रिक है ये भी? चार्जेबल? वो चार्जेबल है। ये चार्जेबल नहीं है, ये डायरेक्ट लाइट। कितने, 220 वोल्ट पे चलता है या 110 पे चलता है। 110 पे? 110 इसका कन्वर्टर होगा 220 वाला, वो भी साथ में है? अच्छा। ये हिप शेपर है, अभी हिप किसको बोलते हैं आपको पता होगा। अच्छा, सही है। और वो जो दूसरा बड़ा हुआ है? वो भी पाँव वाला है। वो भी पाँव वाला है? पाँव के लिए। और ये कमर के लिए, इस पे बैठ के कमर। अच्छा, ये बस ऐसे ही रख दो डायरेक्ट रख सीधा? दो बस कमर को नीचे और सीधा करके हाथ से? हाथ से स्प्रिंग है लगे हुए ना। अच्छा, स्प्रिंग लगे हुए हैं? इसमें हाथ के लिए भी है, इस पे घुटने लगाओ, हाथ से कर सकते हैं। हाथ वाह की एक्सरसाइज भी है।
ये क्या है? वाले ये भी पाँव वाला। ये भी पाँव वाला है। हाँ, ये सस्ता मशीन है। कितने का? 3,500 3,500 का। और ये 3,000 के। ये 3,000 का है। ये वाला ये 3,000 के सेम चीज है। ये भी 3 सेम चीज़ है। ये कौन सा? ये गोल गोल, ये थोड़ा अजीब गरीब लेडीज चीज। के लिए। लेडीज के लिए। हाँ, इसके घुटने रख के बाकी तस्वीरें दी हुई। अच्छा, तस्वीर मूव करो। ये तस्वीरें इस तरीके से एक्सरसाइज करेंगे, ये इस तरीके से लेडीज वाले लेडीज के लिए। ये कितने का है? 4,500 रुपये। अच्छा, वो जो ऊपर पड़ा हुआ है 3,500। वो 3,500 का है। ये भी कमर के एक्सरसाइज का है, हाँ, कमर के लिए और हाथों के लिए भी। के लिए तस्वीरें। इस पे तस्वीर बनी हुई है कि किस तरीके से एक्सरसाइज करोगे। ये तस्वीर बनी हुई है, ये तस्वीर इस तरीके से आप इसको एक्सरसाइज करोगे। इसके अलावा क्या चीज़ है तुम्हारे पास? तकरीबन यही है। एसी भी है, अच्छा, साइकिल का टेबल भी है। साइकिल है। ये सारे सेकंड। हाँ, अच्छा, ये वर्जिश का साइकिल, एक्सरसाइज करने का। ये वर्जिश वाला साइकिल कितने का है? ये 18,000 का है। 18,000। वाह भाई वाह। तो बाकी ये वाले बच्चों वाले साइकिल ये तो सस्ते थे। 4,000 का भी है, 4,000 का भी है, 5,000 का भी है। वो 3500। एसी भी है भाई के पास। अच्छा, ये कौन सा वाला एसी है? ये पोर्टेबल पोर्टेबल है। डीसी है, एसी है? एसी, एसी। मोबाइल एसी। मतलब कितने? 220 वोल्ट पे तो पौने टन के। ये बस डायरेक्ट घर में रखो पंखे की तरह और चलाओ। अच्छा, और ये 110 ये 110 है। विंडो में लगेगा। ये इसका बिल तकरीबन कितना बनता है महीने का? 1,800, 2,000, 1,500 बिल। पूरा दिन चला? 24 घंटे चला। 24 घंटे। अच्छा, पोर्टेबल एसी का कीमत कितना है? पोर्टेबल ये वाला 18,000 का, ये वाला 16,000। ये 16,000 का है। और ये 110 110 10 से लेके 14,000 तक पीस पड़े हुए। ये सब कंडीशन के ऊपर है। कंडीशन के ऊपर है, यूज में आते हैं। अच्छा, ये आपके पास सोलर वाले एसी आते हैं? सोलर वाले जो मतलब डीसी पे चलने वाले, डीसी वाले नहीं। वो भी देखो ना यार, आजकल सोलर का ज़माना है। गांव देहातों में जो है कि लाइट कम है, गांव देहातों में लाइट कम है ना, लोग लेंगे तो वो सोलर वाला लेंगे ना। अभी उसके कोशिश में है। उसकी कोशिश में है, बाहर है वैसे। हाँ, ये कम कर लेंगे। साफ सुथरा पीस मिलेगा। साफ सुथरा पीस। अभी तुम उनको थोड़ा डिटेल दो कि भाई तुम्हारे पास इसको रियायत मिल सकता है, तुम्हारा कांटेक्ट नंबर क्या है? ऊपर कांटेक्ट नंबर है, ये कांटेक्ट नंबर है। अगर किसी को कोई कांटेक्ट करना है तो इस पे कांटेक्ट कर सकता है। ये कार्ड है, ये भाई का कार्ड है, इसको हम नीचे रखते हैं और ये भी आपको भर के दिखाते हैं। तो ये कार्ड है, इसके ऊपर ये नंबर दिए हुए हैं, ये आप देख सकते हैं। ये बल्कि इसका हम फोटो निकाल लेते हैं। तुम उसको पढ़ नाम और वो पढ़ के उसको सुनाओ वीडियो में। फ्रेंड इलेक्ट्रॉनिक्स। थोड़ा जोर से बोलो ना, आवाज़ वीडियो में आए। फ्रेंड इलेक्ट्रॉनिक्स डील इन स्प्लिट AC 110 and 220 window AC LED TV and cycle. शॉप नंबर 32 जैक्सन मार्केट। मंजिल जैक्सन स्ट्रीट कराची के मार्केट। फ़ोन नंबर बताओ इसमें इतना। 0336 08 089।
0336 08 क्या नाम है तुम्हारा? अली अली। अली बाबा, अली बाबा। आपका क्या नाम है? जीशान। जीशान। जीशान भाई, अब आपके पास अगर नंबर आएंगे ना तो सही तरीके से रेस्पॉन्स देना लोगों को, आपको इंशाल्लाह लोग कांटेक्ट करेंगे डायरेक्ट। सही है। वो यहाँ भी फ़ोन नंबर लिखा हुआ है, ये भी सही फ़ोन नंबर है। ये तो कपड़ा लटका हुआ है, एक नंबर तो तुम्हारा गायब हो रहा है, लेकिन खैर है। तो हटा सकते हो कपड़े को, किसी तीर से हटाओ लकड़े से, ताकि फ़ोन नंबर सही आ जाए। हाँ चलो सही है। 2198 इस्त्री के लिए टेबल है, ये किस चीज़ के लिए टेबल? इस्त्री वाले थे कपड़े। हाँ सही है। सारी चीज़ें रखते हैं। जैक्सन मार्केट में और क्या क्या चीज़ें मिलती हैं? ये पूरे मार्केट में आपके दुकान के अलावा अगर बात करें, साइकिल भी मिलता है, एसी भी मिलता है, स्पोर्ट्स का सामान भी मिलता है, ये और एलईडी टीवी, भी फ्रिज मिलता है, फ्रिज भी मिलता है, और टैप वैप जो गाड़ी में लगाते हैं, सब कुछ मिलता है सब कुछ मिलता है। जी। कर दिए अच्छा, ये मेंटेनेंस के लिए भाई आया है, तो मेंटेनेंस की भी दुकान है। जी भाई। सही है।